ये जो शख्स को आप देख रहे हैं, इनका नाम हरजिंदर सिंह है। ये पंजाब के रहने वाले हैं। ये इंडिया से अमेरिका कमाने के लिए जाते हैं, अपनी ज़मीन को गिरवी रख के। ये अमेरिका में ट्रक चलाया करते थे। एक दिन अचानक होता यूँ है कि एक वैन इनके ट्रक से आके टकरा जाती है, जिनमें 3 लोगों की मौत हो जाती है। अब अमेरिका सरकार ने इन्हें 45 साल की सज़ा सुनाई है। इनकी एज अभी 28 साल है और प्लस में इनके 45 साल की सज़ा गई है। अब तो इनको सारा जीवन अमेरिका में रहना पड़ रहा है। तो आप देख सकते हैं कि कैसे सज़ा सुना रही है अमेरिका की सरकार।